परिंदों में सबसे ज्यादा जिसको इमाम हुसैन की शहादत पर सदमा पहुंचा वो परिंदा उल्लू है। इमाम अली रज़ा फरमाते हैं कि ये परिंदा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में घरों और मोहल्लों में रहता था, और जब कोई इंसान कुछ खा रहा होता तो उसके सामने आकर बैठ जाता, और लोग भी इसको कुछ ना कुछ खाने को दे देते थे। वो उसे खाकर फिर उड़ जाता था। लेकिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हुए तो इसने आबादियों को छोड़ दिया और वीराने, पहाड़ों और सहराओं को बसा लिया, और कहने लगा तुम बदतरीन कौम हो, क्योंकि तुमने अपने नबी के फर्जंद को शहीद कर दिया। मुझे अब तुम पर भरोसा नहीं है।